बुल्ढाना जिले के मलकापुर क्षेत्र में आज दोपहर अचानक हुई बारिश के कारण कृषि उपज बाजार समिति में बिक्री के लिए लाई गई कृषि उपज भीग गई। इसके कारण किसानों को भारी नुकसान हुआ है। परिणाम स्वरूप व्यापारी अब बारिश से भीगे कृषि उत्पाद खरीदने को तैयार नहीं है। किसानों की उपज को कृषि उपज मंडी समिति में बिक्री के लिए ला गया, इसलिए उन्होंने अपना माल रखने के लिए टीन का शेड बना लिया है। व्यापारियों का माल वही रखा जाता है, किसानों को अपना माल खुले में रखना पड़ता है। किसानों ने यह मांग की है कि किसानों के लिए बनाए गए टीन शेडों को खाली कराया जाए।